शायरी शुरू करने से पहले कुछ कहना चाहता हूँ। जिसे हम जानते थे वो हमें भूल चुके हैं, क्योंकि कुछ वक्त पहले उसकी शादी किसी और के साथ हो गई। और जो लोग कहते हैं ना कि जहाँ वो खुश रहे वहाँ हम खुश रहेंगे, ये गलत है। अगर उसे मोहब्बत होती तो वो हमारे साथ खुश होती, ना कि किसी गैर मर्द के साथ। कुछ फ़ोटो देखे थे उसके मैंने, अपनी शादी की विदाई पे बहुत खुश थी वो, पर हम खुश नहीं थे। तो उसकी विदाई पे लिखा है कि जब उसकी डोली उठी थी तो बहुत खुश थी, इससे अच्छा उसकी अर्थी उठती तो मैं खुश होता। तो सुनना कि उसकी विदाई को हम इस कदर विदा करेंगे, कि उसकी विदाई को हम इस कदर विदा करेंगे, शमशान में 4 लकड़ियां भी हम उसके नाम की दान करेंगे। कि उसकी शुक्रिया उसकी विदाई को हम इस कदर विदा करेंगे, शमशान में 4 लकड़ियां भी हम उसके नाम की दान करेंगे। तड़पना होगा उसको भी मुझे तड़पाने के बाद, उसकी रूह तक भी खाक में मिल जाएगी उसके जल जाने के बाद। अब कौन याद रखेगा उसे, अब कौन याद रखेगा उसे राख में मिल जाने के बाद। शुक्रिया। एक वक्त ऐसा भी था उसकी बुराइयों में अच्छाई थी, खूबसूरत लगती थी वो मुझे। तो उस पे थे कि तेरे चेहरे पर अब मुस्कान अच्छी नहीं लगती, तू झूठी थी मुझे अब सच्ची नहीं लगती। तेरे चेहरे पर अब मुस्कान अच्छी नहीं लगती, तू झूठी थी मुझे सच्ची नहीं लगती। और तेरे गांव के लौंडे बताते हैं मुझको, अब तू पहले से ज़्यादा खूबसूरत नहीं दिखती। किसी को बताने के लिए कुछ बचा ही नहीं, क्योंकि वो मेरे साथ नहीं। तो सुनना कि किसी को बताने के लिए कुछ बचा ही नहीं, जो कभी हमारा था वो हमारा रहा ही नहीं। किसी को बताने के लिए कुछ बचा ही नहीं, जो कभी हमारा था वो अब हमारा रहा ही नहीं। वो अंधी हो चुकी थी ऊंचे मकानों की चमक देखकर, वो अंधी हो चुकी थी ऊंचे मकानों की चमक देखकर, क्योंकि उसकी हैसियत से बड़ा मेरा घर था ही नहीं। क्योंकि शुक्रिया क्योंकि उसकी हैसियत से बड़ा मेरा घर था ही नहीं। उसे रखता भी तो कहाँ रखता मैं, उसे रखता भी तो कहाँ रखता मैं, क्योंकि मेरे पास एक मकान के अलावा दूसरा मकान था ही नहीं। तो अब इंसाफ होगा, वक्त आने दे। जो जख्म दिए हैं तूने मुझे थोड़ा उनको भी भर जाने दे। इंसाफ होगा, वक्त आने दे। जो जख्म दिए हैं तूने मुझे थोड़ा उनको भी भर जाने दे। और खुद की तबाही के मंजर तो देख चुका मैं, अब तेरे मौत के भी ख्वाब मुझे देख लेने दे। वो बड़े बाप की बेटी थी, तो अपनी औकात के गुण गाती थी। तो उस पर लिखा था कि जो तुम औकात औकात कहती फिरती हो, जो तुम औकात औकात कहती फिरती हो, लगता है अपने बाप की बिगड़ी हुई बेटी हो। जो तुम औकात औकात कहती फिरती हो, लगता है अपने बाप की बिगड़ी हुई बेटी हो। मुमकिन है तू खुद की नज़रों में अपने बाप की सुतरी बेटी होगी। एक दफ़ा अपनी माँ की आंखों में भी तो देख, मुमकिन है तू उसकी सबसे बदचलन बेटी होगी। शुक्रिया। उसे पाने के लिए सब कुछ आजमाया था कभी हमने, अब कुछ फर्क नहीं पड़ता। के सुनना कि आगे सब कुछ आजमाया था तुझे पाने के लिए, गैरों के कदमों में गिरा था तुझे अपना बनाने के लिए। सब कुछ आजमाया था तुझे पाने के लिए, गैरों के कदमों में गिरा था तुझे अपना बनाने के लिए। और इल्जाम लग रहे थे भरी महफिल में मुझ पर, क्योंकि कोई शख्स था ही नहीं मुझे अपना कहने के लिए। बोला था ना कि उसका अब फेस मुझे अच्छा नहीं लगता, मुस्कुराती भी अच्छी नहीं लगती। तो उस पे कि उसका मुस्कुरा का चेहरा मुझे पसंद नहीं, अब वो सांसें भी ले तो मुझे वो भी मंजूर नहीं। उसका मुस्कुराता चेहरा मुझे पसंद नहीं, वो सांसें ले तो मुझे वो भी मंजूर नहीं। वो लाख कोशिश क्यों ना कर ले वो खुश रहने की,
मगर ऐ खुदा मुझे वो भी अब मंजूर नहीं। कुछ लड़कियां होती है जो जिस्म का गुरूर दिखा के हम जैसे लौंडों को फंसा लेती है। ये मेरी गलत फहमी हो सकती है, पर देखना। जो तुम जिस्म का गुरूर दिखाए खड़ी हो, जो तुम जिस्म का गुरूर दिखाए खड़ी हो, लगता है आसमां से आई एक तुम ही परी हो। लगता है आसमां से आई एक तुम ही परी हो, और तलब नहीं तेरे जैसे हुस्न की मुझे, ना जाने क्यों अपने जिस्म को दिखाए मेरे सामने खड़ी हो। शुक्रिया शुक्रिया। ना जाने क्यों अपने जिस्म को मेरे सामने दिखाए खड़ी हो, माना खूबसूरत बला हो तुम, माना खूबसूरत बला हो तुम, मगर मैं तुझ पे मर जाऊं इतनी तो खूबसूरत नहीं हो तुम। ये ऐसे खामोशियों के ऊपर है। जो लड़के खामोश हो जाते हैं ना, अकेले पड़ जाते हैं, उनके लिए खामोशियां इल्जाम लगा रही है मुझ पे कि खामोश क्यों बैठा हुआ है उससे, कि खामोशियां इल्जाम लगा रही है मुझ पे कि खामोश क्यों बैठा हुआ है उससे। एक दफा नजरें उठाकर तो देख उसे, उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं एक तेरे लिए, एक तेरे लिए।